क्या मौसम है देखो, ये है इगतपुरी। मौसम वेदर कुछ दिख नहीं रहा है, इतना इतना बारिश हो रहा है, इतना बारिश हो रहा है। और मौसम का तो पूछो ही मत। अभी जस्ट हमने म्यांमार गेट क्रॉस किया, देखने के लिए गए थे, ज़्यादा कुछ है नहीं। जस्ट हम लोग जा रहे हैं, कोई डैम है यहाँ पे राइट साइड में, तो वो डैम पे जा रहे हैं हम लोग। वहाँ पे कुछ वाटरफॉल वगैरह भी है, तो वो देखने के लिए भी जा रहे हैं।